अरे बाप रे बाप, ये मेरे घर में ये नालायक एलियन क्या कर रहा है? अरे मम्मी रे मम्मी, कहीं ये किसी को काट ना ले। चलो अब ऐसा करती हूँ, इसे इन टॉयज की मदद से चारों तरफ से घेर लेती हूँ। चलो अब इसे बाहर निकालने के लिए कुछ लाती हूँ। अरे बाबा रे बाबा, ये क्या? वो साला नालायक एलियन कहाँ गया? मुझे लगता है वो साला इन टॉयज में छुपा होगा। चलो सबसे पहले इस बस में देखती हूँ। अरे बाबा रे बाबा, वो तो इसमें नहीं है। चलो अब इस रेड ट्रक में देखती हूँ। अरे मैया रे मैया, वो इसमें भी नहीं है। चलो अब इस ब्लू ट्रक में देखती हूँ। अरे अरे बाप रे बाप, वो नालायक एलियन ये रहा। अब तो मैं इसकी बैंड बजा दूंगी। दोस्तों तब तक आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो।